हेलो फ्रेंड्स, तो इंदौर बर्ड्स फार्म पे आ गए। किसी को भी ये पूरा सेटअप चाहिए, इसकी हाइट है 6-6.5 फीट और ये लेंथ है 5 फीट और डेप्थ है 2 फीट। ये बजीज समेत किसी को भी चाहिए तो आपको पूरा सेल के लिए अवेलेबल है। इसमें रैम्बो के बजीज है, स्पेंगल के बजीज है और हॉलैंड के बजीज है। बाकी सब हॉलैंड क्रॉस ही है ज़्यादातर। 25 मटके इसमें अंडे बच्चे जो भी होगा सब आप किसी के साथ ले जाना और बहुत फ़ायदे में आपको मिल जाएगा। जिसको भी लगे इंदौर बर्ड्स फार्म से कॉन्टैक्ट करें।